दोस्तों स्वागत है आप लोग का और एक नई वीडियो में। तो दोस्तों आज में मेरे पास है ओल्ड बुलेट। तो उसमें क्या हुआ कि जो गाड़ी का जो गियर है, चारों जो गियर है स्लिप हो रहा है। तो दोस्तों आज में आप लोग को इस वीडियो में दिखाएंगे गाड़ी में क्या प्रॉब्लम है। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।